दूर मत जा, थोड़ा पास। काफी सही आ रहा हूँ ना मैं? हाँ चलो ऑन हो गया। स्टार्ट कर दे। भाई ये 50 रुपये पकड़, जा दवाई लेके आया अपनी खांसी के लिए, जा। खांसी के लिए नहीं है खांसी के लिए भाई, ये ले। ऐसे मत बोल भाई, ये ले 50 रुपये और खांसी की दवाई ले आना, ठीक? ले भाई, खांसी की दवाई ले लेना। अभी मत कर, अब शुरू से कर ना। उधर से आ दौड़ते हुए, तू मेरे को वीडियो बना। जल्दी दिखा फोटो, दिखा फोटो। ये ले। भाई ये 50 रुपये पकड़ और अपने लिए खांसी के लिए दवाई लेके आ जा। खांसी के लिए अपने लिए खांसी की दवाई ले ले। और फिर भी अच्छा उसने के ऐसे लिए ना, बोला। फिर भी तूने वैसे ही एक्सेंट अरे। बोला, ऐसे बोल। ये ले 50 रुपये अच्छा और खांसी की दवाई ले लेना, ठीक है? खांसी के लिए दवाई ले लेना। दोबारा आया। खांसी के लिए, अपने लिए खांसी की दवाई ले लेना। अपने लिए खांसी की दवाई ले लेना। हाँ भाई भाई फोटो दिखा दे, जल्दी दिखा। भाई ये 50 रुपये पकड़ और अपने लिए खांसी के लिए रोक दी वीडियो। ना ना ना, खाली से डायलॉग बोला जा रहा है। ऑन है पहले। ओके रुक जा, हंसी आ रही है, चल। भाई भाई दिखा, जल्दी दिखा, जल्दी। ये ले। ठीक है सर। ले भाई ये 50 रुपये पकड़ और अपने लिए खांसी के लिए दवाई ले गया। यार कल को कर लेगा ये। पागल हो जाऊंगा। 3 मिनट की वीडियो बन गई। फ्री फायर खेल लीजिए यार, आगे जल्दी कहना। सही डायलॉग बोल भाई। ठीक है, ठीक है। एक बार दोबारा बोल। होशियार करना हो। अब मैं बोल दूंगा। क्या बोलेगा एक बार करके? अब मैं बोल दूंगा, बोला ना। आ जा। जल्दी फोटो दिखा भाई यार। ठीक है सब। भाई ये 50 रुपये पकड़ और अपने लिए खांसी के लिए दे। यार मैं तो चाह रहा हूँ। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। टूट गया मैं तो अब। मैं जल्दी इतने आगे खेली। 4 मिनट की वीडियो हो गई पूरी। खत्म हो गया यार मैं तो। मैं बोल देना, वीडियो रोक दूँ? नहीं चलो भाई फोटो दिखा, देख ले। हो गया भाई ये 50 रुपये पकड़ और अपने लिए खांसी के लिए दवाई ले आनी। खांसी की दवाई ले आनी। खांसी खांसते रहे, सच में गले में दर्द हो रहा। भगवान। स्टार्ट ली है। हाँ जाऊंगा यार अभी शाम ओ को। भाई चश्मा दिखा तो जरा। नहीं नहीं। हाँ, भाई दिखा यार दूंगा। 2-4 फोटो खींच दे। फोटो खींचता हूँ, रुक। ठीक है, तुझसे बाद में बात करता हूँ। जल्दी खींचना। खड़े हो जाओ उधर। इधर। उधर पे खड़े हो ना, जहाँ पे फोटो खिंचवानी है। हो गया भाई फोटो दिखा। ठीक है सर। भाई ये फोन पकड़ व्हाट्सएप कर दूंगा। और ये 50 रुपये पकड़ और अपने लिए खांसी की दवाई ले लेना।